आगे से दिखेगा, देखो पूरा व्यू। देखो आगे से वीडियो बन गया, फोटो बन रहा है। हाँ ये देखो दिख रहा है? पूरा वीडियो दिख रहा है। दोस्तों ये फाउंटेन से वीडियो बन रहा है, कितना खूबसूरत है। देखो आप फाउंटेन के थ्रू ये वीडियो बना रहे हैं। ये फाउंटेन में पिक्चर्स हैं सारे। हाँ देखिए कितना खूबसूरत बना, ये सिर्फ फाउंटेन से इतना खूबसूरत बन रहा है, एकदम लग रहा है ओरिजिनल की कीर्तन हो रहा है। ये देखिए सारे साधु संत सेजेस बन रहे हैं और कीर्तन चल रहा है। माय गॉड, फर्स्ट टाइम मैं तो देख रही हूँ मेरे मंदिर में इतना खूबसूरत फाउंटेन है। ये लाइट एंड साउंड फाउंटेन इसका नाम है। कीर्तन हो रहा है, यहाँ से देखिए। ऐसा लग रहा है जैसे फायर लग गया, फायर भी लोग डिपेंड कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है। दोस्तों क्या मस्त था।